अभी बिहार में बाढ़ की स्थिति बड़ा खतरनाक बना हुआ है। इसी दौरान बाढ़ पीड़ित के लिए राहत सामग्री लेकर के वायुसेना का हेलीकॉप्टर मुजफ्फरपुर के एरिया में पहुंचती है और किसी तकनीकी खराबी के कारण वो विमान नीचे गिर जाता है पानी में और वहां गिरने से किसी भी प्रकार का जान माल का नुकसान नहीं हुआ है। स्थानीय लोगों ने हेलीकॉप्टर में सवार सभी व्यक्तियों को पायलट सहित बाहर निकाल दिए सुरक्षित, किसी को जान माल का नुकसान नहीं हुआ। लेकिन कुछ वहीं के लोगों ने आपदा में अवसर भी ढूंढ रहे हैं। वहाँ के लोग हेलीकॉप्टर पर चढ़ करके फोटो खिंचवा रहे हैं, वो वीडियो बना रहे हैं। वहाँ के लोगों को बाढ़ से कोई मतलब नहीं है, उनको मतलब है हेलीकॉप्टर गिरी है तो उस पर फोटो खिंचवानी है। भाई ये बिहार है, यहाँ कुछ भी संभव है।